बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पकौड़ा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा 1 केजी चिकन है। हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं ग्रीन गार्लिक का पेस्ट। हमने 1 टेबल स्पून ग्रीन गार्लिक का पेस्ट लिया। अब हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं रेड चिली पाउडर। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आपको जितना स्पाइसी पसंद है आप उतना ही दें। मैंने 1 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर लिया है और हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर। अब हम चिकन ऐड करने जा रहे हैं लेमन का रस। हम 1 चम्मच इसमें दही ऐड कर रहे हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक स्वाद अनुसार। अब हम ऐड करने जा रहे हैं कॉर्नफ्लोर। अब हम ऐड करने जा रहे हैं 1 टेबल स्पून गरम मसाला। थोड़ा सा कुक करके ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक अंडा ऐड करने जा रहे हैं। अब हम इसे मिक्स करेंगे। मैंने मिक्स कर लिया चिकन को। अब मैं इसे 1 आवर के लिए मैरिनेट कर देती हूँ। ये पैन में मैंने ऑयल लिया है। हम इसमें चिकन डालेंगे। मीडियम फ्लेम में हम इसे फ्राई करेंगे। हमारा पकौड़ा बिल्कुल बन रेडी है। इतना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। हम जल्दी से करें। हमारे टेस्टी यम्मी चिकन पकौड़ा बनके रेडी हो चुका है गाइस। प्लीज़ आप भी ट्राई करें, बहुत ईज़ी रेसिपी है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। ये बहुत टेस्टी बनी है, बहुत ज़्यादा यम्मी भी है। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा टेस्टी स्पाइसी है। हम तो खाने जा रहे हैं। अगर आपको पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक जरूर करना।